महाराष्ट्रातल्या विधानसभा निवडणुकीचे निकाल लागले मवियाचा धुवा उडाल्यानंतर आता मवियासह हो इंडिया आघाडीतही अंतर्गत मतभेद निर्माण झालेत इकडे समाजवादी पार्टीने महाराष्ट्रात ठाकरेंच्या भूमिकेवर आक्षेप घेत बाहेर पडण्याचा इशारा देऊन टाकलाय तर तिकडे ममता बॅनर्जी यांनी देखील इंडिया आघाडीचं नेतृत्व करण्याची तयारी दाखवली आहे क्षा इंडिया आघाडी नेतृत्व ममता बैनर्जी दया अगर ममता को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार यात्रा पे जा रहे लालू जी अच्छा यार है तो अब नैन, नैन सेकने यार है। तो, तो ममता जी को पच्चीस हाँ दे दे। में बोल रहे सरकार फिर से बना रहे लालू जी हाँ बनाएंगे हम लोग कुमार दावा कर रहे कि दो सौ पच्चीस दरमियान यावर ठाकरे खासदार संजय राउत लालू ना सुना देखिए तो राहुल गांधी जी के नेतृत्व पर कोई सवाल नहीं उठा रहा है कोई सवाल राहुल जी के लीडरशिप पर नहीं उठाएगा न हम भी उठाएंगे राहुल जी नेता है हमारे सबके कांग्रेस के भी नेता हमारे सबके नेता है देश में जो माहौल खड़ा किया है मोदी गवर्नमेंट के खिलाफ उसमें राहुल जी का योगदान बहुत बड़ा है यह हम हम सबको मानना पड़ेगा हम सब मानते भी है इंडिया ब्लॉक के बारे में अगर हमारे कुछ साथी हैं चाहे टीएमसी हो चाहे लालू जी हो अखिलेश जी हो उनकी एक अलग राय बनती है हम सब मिलकर इंडिया ब्लॉक बनाए सिर्फ कांग्रेस नहीं है अगर कोई नई बात रखना चाहता है और इंडिया ताकत ने भी उसमें शामिल होकर हमारे चर्चा में अपनी बात रहनी चाहिए। राहुल गांधी यांच्याऐवजी इंडिया आघाडीचं नेतृत्व ममता बॅनर्जी यांच्याकडे देण्याचा आग्रह वाढताना दिसतोय आता यावर शरद पवार आणि उद्धव ठाकरे काय भूमिका घेतात याकडे काँग्रेस सह सर्व मित्र पक्षांचं लक्ष लागलंय तुम्हाला याबद्दल काय वाटतं कमेंट बॉक्समध्ये तुमच्या प्रतिक्रिया अवश्य नोंदवा आत्तापर्यंत जर का लोकमत सबस्क्राईब केलं नसेल फॉलो केलं नसेल तर लगेच सबस्क्राईब करा फॉलो करा आणि पाहत रहा लोकमत